Tiki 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 mate tiki taka tiki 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 इस गांव का नज़ारा एकदम बहुत अच्छा है। देख सकते हो ये कोनोल और मैं आपका भाई साहिद और ये कॉलोनी। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाशी सुपारी है, ये तोतला है। तो गाइस गांव का नज़ारा देख सकते हो कितना अच्छा है। ये कॉलोनी बनेगी। तो हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और आप मेरे व्लॉग में आने के लिए थैंक यू सो मच। और देख सकते हो हमने कर दिया है ये सारा होल और ये खुदाई भी कर दी है सारी उधर तक। और दिखाते हैं आपको। और ये बैठे रजाक भाई जो पूरा खोद दिया है सारा। और ये आरसीसी में होल भी कर दिया है, ये वाला भी कर दिया है। जो अब लाइट गई पड़ी है तो वो वाला नहीं हुआ है। ये हमारा औजार सब है और लाइट गई हुई है तो मशीन भी इधर पड़ी है। लाइट नहीं है तो ठेकेदार टेंशन में, हाजिरी कहाँ से दूँ, सबकी हाजिरी देने पड़ेगी। 3 मिस्त्री है इधर। और मैं आपका भाई साहिद और ये कॉलोनी बनेगी बहुत अच्छी सारी। आपको कॉलोनी भी कैसी है, वहाँ पे बकरियाँ जा रही है खूब सारी, यहाँ पे कपड़े सूख रहे हैं। और यहाँ पे पड़ी है रोटी सब्जी बनाने का अड्डा, मटके वटके सब। ये हमारा हिमांशु है जो सारा खोद रहा है। तो इसकी अलग में आ गई है, ये सारे खोद दिया इसने। फेमस इंसान है गाइस। हिमांशु भाई ने लिया है उधरा खोदने के लिए 1000 रुपये में। तो 1000 रुपये में हाँ जल्दी जल्दी खोद रहा है भाई, ऐसे खोदता नहीं है जल्दी। एक बार मुंह दिखाना तेरा। 1000 रुपये में खोद रहा है। घर पे 400 बताएगा, 600 खुद खाएगा। किसी को बताना मत आप भी। रजाक भाई कर रहे हैं ये वाला होल कंप्लीट। और ये मजदूर उधर से भाग के इधर आ गया है और पानी की बोतल लेके आया, हमारी सेवा कर रहा है। सेवा ही मेवा। मशीन चल रही है, होल हो गया। तो गाइस सरिया काट रहे हैं पाइप डालने के लिए। चोर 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 चोर। मैंने हेल्पर फ्लोर के अंदर कैसे बैंड लगा रहे हैं। नहीं ऐसे जाएगा, देख अभी सड़प बाड़ी जाता है। इसने ये बैंड लगा दिया। फाइनली गाइस हमने कर दिया सारा काम कंप्लीट। वहाँ का और अब जाने हैं बाबा।